A very good morning all of you. Bete, we are going to start with the revision of the topic correlation. As I already told you that these three chapters, correlation, measures of dispersion and index number, they carry lot of weightage. ठीक है. So first of all, what is correlation? Bete, correlation is the study of relationship between two or more variables. Basically, it is the studying the nature and significance of relationship between two or more variables. In economics, there are a lot of variables which are correlated with each other. ठीक है, हमारी economy में जैसे बड़े सारे variables हैं बेटे जो आपस में correlated हैं, जिनका आपस में relationship है. जैसे price और demand में relation है, price और supply में relation है, income और consumption में relation है. ठीक है, तो हम हमेशा ये जानने में इंटरेस्टेड होते हैं पॉलिसी फॉर्मुलेशन के लिए कि जो ये दो वेरिएबल्स हैं इनके बीच में जो रिलेशनशिप है उसकी नेचर क्या है. ठीक है, और उसकी सिग्निफिकेंस क्या है, मतलब ये जो रिलेशनशिप है इज इट सिग्निफिकेंट और इट इज यू नो जस्ट लाइक दैट. ठीक है, क्या इसमें कोई सिग्निफिकेंट रिलेशनशिप है, यानी इसका कोई इम्पैक्ट है कि नहीं, और नेचर मतलब एक वेरिएबल के मूव होने से दूसरा वेरिएबल किस डायरेक्शन में मूव होता है. ठीक है, सो दैट वी कम टू नो फ्रॉम द स्टडी ऑफ कोरिलेशन. देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कोरिलेशन. फर्स्ट पॉजिटिव एंड नेगेटिव कोरिलेशन. पॉजिटिव एंड नेगेटिव कोरिलेशन. तो बेटे टू वेरिएबल्स आर सेड टू बी positively correlated when with change in one variable, जब एक variable किसी एक direction में move करता है then other also moves in the same direction. For example, if when x increases y also increases and if x decreases y also decreases, then x and y are said to be positively correlated. ये बेटे टू मार्क्स में ऐसे questions आ सकते हैं. What do you mean by positive and negative correlation? Give examples. ठीक है, तो example में ये नहीं कहना कि अगर x increase होता है तो y भी increase हो रहा है, x decrease हो रहा है तो y भी decrease. No, you have to give the example of two variables which are positively correlated. For example, can anyone of you give the example of any two variables which are positively correlated? यानी अगर एक increase होता है तो दूसरा भी increase होता है, या एक decrease होता है तो दूसरा भी decrease होता है. Yes, Kinjal, right? Price and supply. ठीक है, so the two variables price and supply. When price rises, the seller is ready to supply more. When price falls, seller is ready to supply less. So price and supply are positively correlated variables. Similarly, income and expenditure. When income increases, consumption expenditure also increases, and vice versa. Okay. Second type is negative. Negative का मतलब क्या है? यानी two variables are said to be negatively correlated when with increase in one variable, other variable decreases, or vice versa. That is, decrease in one variable, another variable increases. ठीक है, so when two variables move in the opposite direction, see the change is in opposite direction. Here the change was in same direction. Here the change is in opposite direction. तो जब ये opposite direction में move करते हैं, they are said to be negatively correlated. Okay, for example, give me example of two variables which are negatively correlated. Yes, Kinjal, price and demand. When law of demand yahi kehta hai, there exists negative relationship between price and demand. Price badhta hai to demand kam karte hain hum commodity ki, price kam hota hai to hum us commodity ki demand zyada karte hain. Theek hai, bahut hi simple basic law hai. Any other example? Agar temperature rise karta hai तो हॉट ड्रिंक्स की डिमांड कम हो जाती है. सो विद इंक्रीज इन टेम्परेचर डिमांड फॉर हॉट ड्रिंक्स फॉल्स, नेगेटिव कोरिलेशन. क्लियर?
ओके, सेकेंड टाइप ऑफ कोरिलेशन लीनियर एंड नॉन लीनियर कोरिलेशन, लीनियर एंड नॉन लीनियर कोरिलेशन. सो बेटे व्हेन विद वन यूनिट चेंज इन वन वेरिएबल द अदर वेरिएबल चेंजेस इन द सेम प्रोपोर्शन. अगर x में एक यूनिट चेंज आ रहा है, एज ए रिजल्ट y में सेम प्रोपोर्शन में चेंज आ रहा है, तो x और y में लीनियर रिलेशनशिप रहेगी. अब हम थोड़ा माइक्रो पे मैं स्विच करके आपको एग्जाम्पल देके बताती हूँ. हमने कहा था ये यूनिट्स ऑफ वेरिएबल फैक्टर, ये टोटल प्रोडक्ट. तो हमारा टोटल प्रोडक्ट लॉ वेरिएबल प्रोपोर्शन में टोटल प्रोडक्ट कैसे राइज करता था, 2 के बाद 5, 5 के बाद 9, 9 के बाद 12, 12 के बाद 14. दैट इज इट वुड बी इंक्रीजिंग एट इंक्रीजिंग रेट. अगर कांस्टेंट रेट पे बढ़ता तो ये होता 2, 4, 6, 8, 10. जब एक वेरिएबल में चेंज आने से दूसरे वेरिएबल में कांस्टेंट प्रोपोर्शन में चेंज आता है, तो ये दोनों वेरिएबल्स लीनियरली कोरिलेटेड कहे जाते हैं. दीज टू वेरिएबल्स आर सेड टू बी लीनियरली कोरिलेटेड. व्हेन सच इज द केस यू गेट, आप अगर इसको ग्राफ पे ड्रॉ करोगे तो यू विल गेट अ लाइन, स्ट्रेट लाइन. इट कुड बी अपवर्ड स्लोपिंग, इट कुड बी डाउनवर्ड स्लोपिंग. इस केस में लीनियर रिलेशनशिप है और पॉजिटिव है, x इंक्रीज हो रहा है, y भी इंक्रीज हो रहा है, तो दिस विल बी द कर्व. ऑन द अदर हैंड अगर ऐसा हो विद वन यूनिट चेंज इन x, y फॉल्स एट कॉन्स्टेंट रेट, ठीक है, सो दिस वुड बी द केस. होगा स्ट्रेट लाइन लेकिन होगा डाउनवर्ड स्लोपिंग, राइट. सेकेंड इज नॉन लीनियर कोरिलेशन. Non-linear correlation, when one with one unit change in one variable, the other variable changes in different proportions, say 2, 5, 9, 12, 14. ठीक है, x में हर बारी one unit change आ रहा है, y में पहले 2 unit, फिर 3, फिर 4, फिर 2, ठीक है, या इसको ऐसे कर लो, 3 आया ना, हाँ, फिर 2 यूनिट्स, पहले 3 यूनिट्स आया, फिर 4 यूनिट्स आया, ऐसे कर, इसको सिंपलीफाई कर देती हूँ मैं, 4 आया, फिर से 5 आया, और फिर 6 आया. नाउ इफ यू ड्रॉ द कर्व ग्राफ, अगर आप इसको ग्राफ पे प्लॉट करोगे, पहली बात ये इंक्रीज हो रहा है, अपवर्ड स्लोपिंग होगा, ठीक है, लेकिन इंक्रीजिंग रेट पे हो रहा है, तो ये स्ट्रेट लाइन नहीं होगा. इसको जब आप प्लॉट करोगे तो आपके पास इस तरह का कर्व आएगा, यानी ये नॉन लीनियर कोरिलेशन. नाम से देखो लीनियर कहां से बनी है, लाइन से. तो जब स्ट्रेट लाइन आता है तो ये लीनियर रिलेशनशिप है. नॉन लीनियर कर्वी लीनियर, ये कर्व है. सो ये जो एक्स और वाई में कोरिलेशन है वो लीनियर नहीं है, दैट इज नॉन लीनियर कोरिलेशन. ओके, क्लियर बेटे. देन सिंपल एंड मल्टीपल कोरिलेशन, थर्ड टाइप ऑफ कोरिलेशन, सिंपल एंड मल्टीपल कोरिलेशन. बेटे व्हेन वी स्टडी द कोरिलेशन बिटवीन टू वेरिएबल्स ओनली, इट इज सेड टू बी सिंपल कोरिलेशन. इट इज सेड टू बी सिंपल कोरिलेशन, ठीक है. एक्स के बढ़ने से अगर y में चेंज आता है, ये हम x और y के बीच में जब हम रिलेशनशिप स्टडी करते हैं, चाहे वो पॉजिटिव आए चाहे वो नेगेटिव आए, चाहे वो लीनियर हो चाहे वो नॉन लीनियर हो, जब हम दो वेरिएबल्स के बीच में कोरिलेशन को स्टडी करते हैं उसको हम कहते हैं सिंपल कोरिलेशन. क्लियर. द नेक्स्ट इज मल्टीपल कोरिलेशन. मल्टीपल कोरिलेशन, व्हेन वी स्टडी कोरिलेशन विद between more than two variables x, y, z, ठीक है,
जब दो से ज्यादा कोरिलेशन के बीच की स्टडी की जाती है उसको मल्टीपल कोरिलेशन कहते हैं. बट इन आवर कोर्स वी हैव ओनली सिंपल कोरिलेशन एंड लीनियर कोरिलेशन. क्लियर? ओके. सो देयर आर डिफरेंट मेथड्स ऑफ कैलकुलेटिंग और फाइंडिंग आउट कोरिलेशन. बेसिकली देयर आर थ्री मेथड्स: स्कैटर डायग्राम, कार्ल पियर्सन एंड स्पीयरमैन्स रैंक कोरिलेशन. स्पीयरमैन्स रैंक कोरिलेशन हमारे सिलेबस में नहीं है. स्कैटर डायग्राम में अब रिवीजन में नहीं उठा रही हूं. ठीक है, वी विल बी स्टार्टिंग विद कार्ल पियर्सन्स कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन. कार्ल पियर्सन्स कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन. जो स्कैटर डायग्राम मेथड है बेटे, एज इट इज वेरी मच क्लियर फ्रॉम द नेम, वी कम टू नो अबाउट द कोरिलेशन यूजिंग डायग्राम. बट इट हैज सर्टेन लिमिटेशंस. डायग्रामेटिकली आप जो इंटरप्रिटेशन करते हो वो बहुत ज्यादा एक्यूरेट नहीं होती और उससे एग्जैक्ट डिग्री ऑफ कोरिलेशन के बारे में हम नहीं जान सकते. ठीक है, सो वॉट टू डू, सो मैथमेटिकल जो कोरिलेशन का मेजर है दैट इज गिवन बाय कार्ल पियर्सन. सो कार्ल पियर्सन ने एक कोफिशियंट दिया है जिससे हम कोरिलेशन को मेजर करते. सो वॉट इज कोफिशियंट ऑफ कोरिलेशन? बेसिकली इट इज द मेजर विद द हेल्प ऑफ विच वी स्टडी द नेचर एंड डिग्री ऑफ कोरिलेशन बिटवीन टू वेरिएबल्स. हम ये देखते हैं जो कार्ल पियर्सन का कॉफिशियंट है वो आर से डिनोट किया जाता है, स्मॉल आर नॉट कैपिटल आर. ठीक है, इट गिव्स यू द डिग्री एंड नेचर ऑफ रिलेशनशिप. एक्स और वाई में जो रिलेशनशिप है उसकी नेचर क्या है? आर जो कॉफिशियंट ऑफ कोरिलेशन है, क्या ये पॉजिटिव कोरिलेशन है या नेगेटिव कोरिलेशन है? ठीक है, सेकेंडली डिग्री क्या है? क्या एक्स और वाई आपस में क्लोजली कोरिलेटेड है, हाई डिग्री ऑफ कोरिलेशन है, मॉडरेट डिग्री ऑफ कोरिलेशन है या लो डिग्री ऑफ कोरिलेशन है? क्लियर? सो आर जो है बेटे इसकी वैल्यू वेरी करती है -1 to +1. अगर -1 आया आर की वैल्यू, इसका मतलब माइनस जो है वो मैग्नीट्यूड नहीं बताता, माइनस इज जस्ट एन इंडिकेशन ऑफ नेचर ऑफ कोरिलेशन. अगर किसी के साथ भी कोई भी जो हमारी वैल्यू है उसके साथ माइनस लग गया ना कोरिलेशन में, तो वो उसकी वैल्यू को नहीं चेंज करता. मैथमेटिकली हम ये नहीं कह सकते कि 2 is greater than 1 तो -1 is -2 is less than -1. नो, ठीक है, यहां पर 2 greater than 1 ही रहेगा क्योंकि माइनस क्या इंडिकेट कर रहा है? माइनस इंडिकेट कर रहा है डिग्री ऑफ कोरिलेशन, सॉरी नेचर ऑफ कोरिलेशन. ठीक है, सो मैं डिग्री का एक चार्ट बना देती हूँ आपको जिससे आपकी इंटरप्रिटेशन जो है वो इजी रहेगी. अगर आर की वैल्यू +1 है, वन है, तो आर इज कोरिलेशन इज सेट टू बी परफेक्ट. तो हम कोरिलेशन क्या कहेंगे? परफेक्ट कोरिलेशन है. +1 है तो परफेक्ट पॉजिटिव है, -1 है तो परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन. ठीक है, अगर आर की वैल्यू 0.75 से ज्यादा है, 1 से कम है, तो हम कहते हैं हाई डिग्री ऑफ कोरिलेशन बिटवीन एक्स एंड वाई. क्लियर? यानी कि 0.75 इज व्हाट? इट इज द वैल्यू ऑफ आर, कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन. आर जो है प्योर नंबर है,
प्योर नंबर मींस इट इज विदाउट एनी यूनिट्स, इसके साथ हम कोई यूनिट्स नहीं लगाते हैं, इसकी वैल्यू माइनस वन से प्लस वन के बीच में है, वन से एक्सीड नहीं कर सकती है। अगर आपका न्यूमेरिकल में आंसर आर का आर की वैल्यू वन से ज्यादा आ रही है, विच मीन्स यू हैव कमिटेड सम मिस्टेक समवेयर, क्लियर। एंड इफ द वैल्यू लाइज बिटवीन माइनस 0.75 टू माइनस वन, इन दैट केस ऑल्सो देर इज अ हाई डिग्री ऑफ कोरिलेशन बट नेगेटिव कोरिलेशन, ठीक है। एक्सटेंट हाई है, जो रिलेशनशिप है डिग्री है वो हाई डिग्री है, लेकिन जो नेचर है वो क्या है, नेगेटिव है। सिमिलरली इफ द वैल्यू ऑफ आर लाइज बिटवीन 0.5 टू 0.75, ठीक है, और फ्रॉम माइनस 0.5 टू माइनस 0.75, देन आर इज सेट टू बी मॉडरेटली कोरिलेटेड। जो कोफिशियंट ऑफ कोरिलेशन है वो क्या आया, उसकी इंटरप्रिटेशन क्या आई, एक्स एंड वाई आर सेट टू बी मॉडरेटली कोरिलेटेड। अगर पॉइंट प्लस में है तो पॉजिटिव एंड मॉडरेट, माइनस में है तो नेगेटिव एंड मॉडरेट। देन देयर माइट बी लो डिग्री ऑफ कोरिलेशन एज वेल। इफ द आंसर इज लेस देन 0.5 और लेस देन माइनस 0.5, देन लो डिग्री ऑफ कोरिलेशन, ठीक है। एक्चुअली 0.25 आता है बेटे, आई एम सो सॉरी, इट इज 0.25, और बिलो 0.25 जो है दैट वुड बी लो डिग्री ऑफ कोरिलेशन, ठीक है। इज इट क्लियर? दिस इज रियली इंपॉर्टेंट फॉर द इंटरप्रिटेशन, इवन इफ नॉट फॉर द कैलकुलेशन पार्ट। बट अगर आप आंसर निकाल देते हो, बेटे वी आर नॉट हेयर जस्ट टू गेट मार्क्स, सो इफ यू से यस मैम आंसर इज 0.75 और 0.72 और 0.99, व्हाट डज इट मीन, यू हैव टू इंटरप्रेट इट, इसका मतलब क्या है, ये आपको पता होना चाहिए। क्योंकि पॉलिसी फॉर्मुलेशन के क्यों आप पढ़ रहे हो स्टैट्स, हो सकता है कल को आप पॉलिसी फॉर्मुलेशन की फील्ड में जाओ, तो पॉलिसी फॉर्मुलेशन के लिए आपको पता होना चाहिए कि ये जो इंटरप्रिटेशन कैसे करनी है। यानी अगर हायर यू आर नियरर टू वन, इट मींस हाई डिग्री ऑफ कोरिलेशन है, इफ यू आर नियरर टू जीरो, इट मींस देयर एग्जिस्ट्स लो डिग्री ऑफ कोरिलेशन बिटवीन एक्स एंड वाई, क्लियर। अब कार्ल पियर्सन ने जो ओरिजिनली फॉर्मूला दिया था वो लिख लीजिए, आर इज इक्वल टू कोवेरियंस एक्स वाई ओवर स्टैंडर्ड डेविएशन एक्स इनटू स्टैंडर्ड डेविएशन वाई। ये ओरिजिनल फॉर्मूला है एज गिवन बाय कार्ल पियर्सन। सो ऑन द बेसिस ऑफ दिस फॉर्मूला यू मे बी गिवन टू मार्क्स क्वेश्चंस और थ्री मार्क्स क्वेश्चन, यू माइट बी गिवन द वैल्यू ऑफ कोवेरियंस, स्टैंडर्ड डेविएशन एक्स, स्टैंडर्ड डेविएशन वाई एंड आस्क्ड टू फाइंड आउट आर, or you may be given this and you may be asked to find out this, okay, or you may be given covariance, nahi given hogi, covariance kya hoti hai, covariance alag depend karta hai hum kaun sa formula use kare, direct method use kare, shortcut method use kare ya step deviation use kar rahe hain, so depending upon that also, agar hum direct method ki baat kare to this is correlation, समेशन एक्स वाई अपॉन एन, ठीक है। और अगर हम बात करें शॉर्टकट की, देन दिस इज कोवेरियंस। सो इफ यू आर गिवन दिस, you are given this and this, you can find out r, clear। so agar hum baat karte hain direct method ya actual mean method,
एक्चुअल मीन मेथड क्या है, इसमें हम डेविएशंस लेते हैं एक्चुअल मीन से, नाम से ही पता चल रहा है एक्चुअल मीन मेथड, यानी टेकिंग डेविएशन फ्रॉम एक्चुअल मीन. सो व्हाट इज आर? समेशन एक्स वाई ओवर समेशन एक्स स्क्वायर समेशन वाई स्क्वायर अंडर द रूट. R is equal to summation xy upon summation x square into summation y square under the root. ठीक है बच्चे, लिख लीजिए साथ साथ. This is your only time to fetch marks. After that you will be missing the opportunity. So अगर आप अभी भी नहीं सुन रहे हैं, already there are very less students in the class. 19 only, and even if you people are not listening, bete, just for the sake of attendance, you are attending the class, it is of no use. This is the last chance. Agar aapne pehle nahi kiya hua, to yahan pehle kiya bhi hua hai. Every subject, every topic demands revision. We also need to revise the, topics. So, जब तक हम रिवीजन नहीं करते हैं, चाहे हम एवरी ईयर हम करवाते हैं, जब तक हम वी डोंट गो थ्रू द बुक्स, इवन वी हैव द टेंडेंसी टू स्किप सम पार्ट्स. सो आप तो फर्स्ट टाइम कर रहे हैं बच्चे, ठीक है, तो आपको जी जान की मेहनत लगा देनी अभी, तभी आप बेटे आगे बढ़ पाएंगे लाइफ में, मेहनत करेंगे तो. ओके, ये हो गया एक्चुअल मीन मेथड. एंड देन इज अ डायरेक्ट मेथड in which we do not take any deviations. ये कब यूज करना है एक्चुअल मीन मेथड? When x bar and y bar are whole numbers. x bar and y bar are whole numbers. Then direct method r. Summation xy minus summation x into summation y over n. This whole divided by summation x square minus summation x whole square over n under the root into summation y square minus summation y upon n whole square under the root. Note down kar lijiye. When do we make use of this method? When x and y, inki jo values hai na, they are small. Like they vary from say till आप कह लो 40, 50 तक इनकी वैल्यूज हैं, ओनली देन वी कैन मेक यूज ऑफ दिस मेथड. क्योंकि अगर x और y की वैल्यूज 546, 669 ऐसे है, तो उसका स्क्वायर लेना डिफिकल्ट हो जाता है. वेयर एज अगर x और y स्मॉल नंबर है, 10, 15, 16, 18, जहां तक आप समझ लो आपको टेबल्स आते हैं, वहां तक की अगर वैल्यूज हैं, तो यू कैन मेक यूज ऑफ दिस मेथड. ठीक है, नोट डाउन कर लिया बेटे? गिव मी अ थम्स अप इफ यू हैव नोटेड इट डाउन. ओके, आदित्य, ओनली आदित्य हैज डन. नाइस आदित्य. ऑल राइट, सो वंस आई हैव ऑल द थम्स अप, then I will move further. And your business studies test, it will take place on Monday now. ठीक है? All right, so let's start with the third method, which is known by the name of shortcut method. In this, we take deviations from assumed mean.
इस केस में बेटे हम एज्यूम्ड मीन से डेविएशंस ले लेते हैं. एज्यूम्ड मीन मतलब किसी भी वैल्यू को मीन एज्यूम कर लेना है और उससे डेविएशंस ले लेनी है. ठीक है, तो ये मेथड हमने कब यूज करना है, जब एक्स और वाई होल नंबर नहीं है. एक्स एंड वाई आर नॉट होल नंबर्स. ठीक है, तो लेट्स सी द फॉर्मूला. बेटे अगर आपको ये फॉर्मूला लर्न है तो बिल्कुल सेम लाइंस पे है. एक्स की जगह डी एक्स, वाई की जगह डी वाई. सो आर इक्वल्स समेशन डी एक्स डी वाई माइनस समेशन डी एक्स इंटू समेशन डी वाई ओवर एन. दिस होल डिवाइडेड बाय समेशन डी एक्स स्क्वेयर माइनस समेशन डी एक्स होल स्क्वेयर ओवर एन अंडर द रूट इंटू समेशन डी वाई स्क्वेयर माइनस समेशन डी वाई होल स्क्वेयर ओवर एन अंडर द रूट. गो थ्रू दीज फॉर्मूलाज, रिवाइज देम, लर्न देम एक्चुअली, एंड इन द नेक्स्ट पीरियड वी विल बी डूइंग द न्यूमेरिकल्स. थर्ड यू हैव नाउ थर्ड पीरियड विद मी. ओके, आई विल बी पुटिंग इन द ग्रुप एज वेल. यू हैव थर्ड पीरियड विद मी नाउ.